हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल स्टीम मैग्नेट पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो पर हम आपको बताएंगे कि अगर आपकी कार का टायर पंचर हो जाए तो उसको आप लोग ईजिली कैसे रिमूव करेंगे। तो चलिए हम आज, जैसे कि आज फ्रेंड्स हमारी कार का टायर पंचर हो चुका है, आपको दिखा दें। ये देखिए, ये लेफ़्ट साइड वाला टायर पंचर हो चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आज की वीडियो फ्रेंड्स मैं आपको ये बताऊंगा कि अपनी कार का टायर पंचर होने पर आप लोग किस तरह से टायर को निकालते हैं, निकाल के अपने नियरेस्ट शॉप पर जाकर वहाँ से पंचर बनवा के आप लोग किस तरह से लगाएंगे। आज की यही वीडियो में पूरा डिटेल में आपको मैं बताऊंगा फ्रेंड्स। तो चलते हैं फ्रेंड्स, इसके लिए आपको कुछ ज़रूरतें पड़ेंगी, तो वो चीज़ हम लोग निकाल लेते हैं। क्या हुआ क्या फ्रेंड्स कि मतलब हम लोग को पता नहीं चला किस तरह पंचर हुआ है, धीरे धीरे हवा निकल गया इसका। एक बार डलवाए थे, यहाँ पर आपको इसकी इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। ये चीज़ आप ले लीजिए, यहाँ पर रख देते हैं। और एक जग की पड़ेगी, उसको हम लोग यहाँ पर आपका ये चीज़ देख सकते हैं ना, आपको एक जग की ज़रूरत पड़ेगी और इसका टूल्स का टायर को निकालने के लिए फ्रेंड्स इतनी कुछ चीज़ें हम लोग को ज़रूरत पड़ेंगी। तो चलते हैं फ्रेंड्स, हम लोग देखते हैं किस तरह से रिमूव होगा। ये जग है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं, ये जग है। इसको आपको यहाँ पर लगाना है। ये चीज़ देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, ये यहाँ पर ये बॉडी का वो होता है, और कहीं मत लगाइएगा कि गाड़ी पूरी उठेगी। तो इसमें आपको यहाँ पर इजीली इंस्टॉल करना पड़ेगा। उसको लेकर आओ तो वो वाला, ये कुछ तरह जगह से पानी लगने से थोड़ा मुरझा गया है। ये चीज़ देख सकते हैं आप। ये कुछ इक्विपमेंट्स आपको ज़रूरत पड़ेंगे। इतनी इक्विपमेंट्स लगाने के बाद हम लोग इसको लगाते हैं ईजिली। यहीं पर हमको इसको लगाना पड़ेगा आराम से। ये चीज़ देख सकते हैं ना फ्रेंड्स, ये चीज़ जो है और ये चीज़ ये कॉन्टैक्ट में होना चाहिए। आप इधर भी लगा सकते हैं, यहाँ पर भी। यहाँ पर आराम से हम लोग लगाएंगे इसको। जैसा कि फ्रेंड्स आपने देख सकते हैं, ये जग मैंने इस तरह से कुछ लगा दिया है, ये आप दिख रहा होगा, ये इस तरह से। तो इस तरह से लगा। अब इसको उठाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अपनी कार का ये चीज़ निकालेंगे आप। इसको आराम से इस तरह से रिमूव कर लीजिए। ये देखिए 4 नट आपको दिख रहे होंगे। तो नट्स को खेलने के लिए आपको ये मिलता है, ये चीज़। इससे आप आराम से इसको इस तरह से पकड़ के सारे नट्स को पहले ढील कर लेंगे। पहले ही फ्रेंड्स, टायर को उठाने के पहले ही हम सारे नट्स को ढील कर लेंगे। खोलना इस तरह से। और फ्रेंड्स ये ध्यान रहे कि ये जो चीज़ है आपको इसी तरह खुलेगा, उस तरह कसाता है, इस तरह से इसे खुलता है। देखिए आराम से आपको चारों नट्स को ईजिली करके आराम से पहले ही ढीला कर लेना है। उसके बाद जग से आपको टायर को उठाना है। ठीक है फ्रेंड्स। तो इससे क्या होगा फ्रेंड्स, आपको आराम, काफ़ी टाइट होता है ना, तो काफ़ी टाइम लगता है। अगर आप उठा लेंगे पहले ही तो दिक्कत होगी। देखिए आराम से इसे सभी नट्स पहले चारों आप पहिया नीचे रहे, तभी आप इजीली इसे आराम से कर लीजिए। उसके बाद क्या करेंगे फ्रेंड्स, उसके बाद आप फ्रेंड्स आप जग को उठाना इस तरह से। अब तो जग लग ही गया है, बस आपको उठाने की देर ही है। ये देखिए जग वहाँ पर, इसको देखिए इस तरह से ऐसे कर दीजिए। लो यहाँ पर पूरे जग को उठा लिया गया इस तरह से। देखिए जग लग चुका है, ये टायर आपका उठ गया है, नीचे देखिए छोड़ दिया है। अब हमको करना क्या है, अब आपको इसी को इजीली खोल लेना है। तो अब करना क्या है फ्रेंड्स, इसको हमको अपने नियरेस्ट शॉप में जाकर इसके टायर को बनवाना है। बनवा के लाके फिर आपको इंस्टॉल करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम जाते हैं, इसको बनवा के लाके आपको फिर से इंस्टॉल करके दिखाते हैं।
तो जैसा कि फ्रेंड्स हम लोगों ने इसको शॉप से गया और बनवा लाया इसका। वैसे फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ ये पंचर नहीं था, हवा कहीं से लीकेज कर रहा था थोड़ा सा, तो उसको चेक किया गया, पंचर नहीं था फ्रेंड्स। तो अब मैं फ्रेंड्स आपको इसको इसमें लगा के दिखा दूंगा किस तरह से आप पंचर होगी तो बनवाने के बाद आप ला के लगा सकते हैं किस तरह से। तो चलिए फ्रेंड्स इसको हम लोग इंस्टॉलेशन करते हैं। हमको टाइट कर लेना है। अब इसको ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको बताया था इस तरह खुलता है और इस तरफ टाइट होगा। देखिए इस तरफ ऐसे टाइट किया जाएगा। तो ये ध्यान रहे फ्रेंड्स, आपको इन दोनों को पहले टाइट कर लीजिए, उसके बाद ये टाइट कर डायगोनल में टाइट कर लीजिए। इस तरह से आपको सारे नट्स को टाइट कर लेना है, आसान है, ईजिली। देखिए इस तरह से टाइट कर लीजिएगा फ्रेंड्स। आपको मैंने बताया कि इसको पूरी तरह से टाइट नहीं करना है, तो इसको मैंने पूरी तरह से टाइट नहीं किया है, अभी थोड़ा टाइट कर लिया है। इसको हम लोग पूरी तरह से तब टाइट करेंगे जब हम लोग जग को निकालेंगे। तो इस जग को निकाल लेते हैं। अब इसको डाउन करना है आपको। जग निकाल लिया। अब टायर आपका नीचे आ चुका है एकदम, ये देख सकते हैं। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इसको अच्छे से पूरा टाइट करना है। देखिए इस तरह से खूब अच्छे से टाइट करना है फ्रेंड्स, इसको खूब अच्छे से, जितना आपसे हो सके उतने अच्छे से आप टाइट कर लीजिएगा, खूब अच्छे से टाइट कर लीजिएगा फ्रेंड्स। आपको मैं टाइट करने के बाद इसको आपको बिल कैप लगा देनी है इससे, ये पूरा बिल कैप इजीली बैठेगा। तो जैसा कि फ्रेंड्स हम लोगों ने टायर को रिमूव कर दिया फ्रेंड्स, जो जग है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको इस वीडियो में मैंने पूरा डिटेल बता दिया कि आपकी कार अगर कभी पंचर हो जाए तो आप लोग अपने टायर को किस तरह से निकालेंगे। निकाल के बाद आप शॉप में जाके पंचर को ठीक करा के फिर आगे अपने आप लगा सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। और फ्रेंड्स तो आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।